गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम यू ऑल। जैसा कि प्रीवियस वीडियो जो हमने पढ़ी थी उसमें हम क्या पढ़ चुके हैं, चैप्टर नंबर 4 पढ़ चुके थे, जिसमें हमने क्या पढ़ा था, साउंड ऑफ वोवेल आई पढ़ा था। आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, साउंड ऑफ वोवेल यू पढ़ने वाले हैं। अभी तक हमने कौन कौन से साउंड पढ़ लिए, साउंड ऑफ वोवेल ए पढ़ लिया, ओ पढ़ लिया, ई पढ़ लिया, आई पढ़ लिया है। आज हम क्या पढ़ने वाले, साउंड ऑफ वोवेल यू, यानी हमारा सबसे लास्ट वोवेल पढ़ने वाले। हमने ए पढ़ लिया, ई भी पढ़ लिया, आई भी पढ़ लिया और ओ भी पढ़ लिया। आज हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं, यू के बारे में पढ़ने वाले। तो हम स्टार्ट करें। तो सबसे पहला हमको दिया हुआ है साउंड ऑफ वोवेल यू, दिख रहा है आपको यहाँ पे क्या बोला है, साउंड ऑफ यू जो रहता है वो के लिए भी होता है। तो यू का एक साउंड कौन सा होता है, होता है। किस तरह से, जैसे यहाँ पे दिया हुआ है HUT, हर्ट, तो का साउंड आ रहा है ना, तो ये के लिए भी यूज़ होता है यू। ऐसे GUN, गन, तो के लिए क्या आया है, ये आया यू आया हुआ है। यहाँ पे भी TUB, टब, तो के लिए क्या आया, यू आया हुआ है। ऐसे CUP, कप, तो के लिए क्या आया है, यू आया है। तो इस तरह से ये हो गया। अब जो नेक्स्ट दे रखा है हमको, तो हमको इसी के बेसिस पर हमको क्या दिए हुए हैं, यहाँ वर्ड दिए हुए हैं, इनको लिखना है हमको पढ़कर, ठीक है। जैसे हमने अभी ये सारे वर्ड्स पढ़े थे ऐसे। तो स्टार्ट करें। पहला क्या दिया है, JUG, तो ये क्या हो जाएगा, जग। जैसे NUT, तो ये क्या हो जाएगा, नट। ऐसे BUS, तो ये क्या हो जाएगा, बस। ऐसे क्या दिया FUN, तो ये क्या हो जाएगा, फन, है ना। ऐसे नेक्स्ट क्या दिया है CPUP, तो ये हो जाएगा पप, है ना। ऐसे BUN, बन। ऐसे आगे नेक्स्ट जो दिया है CUB, कब। नेक्स्ट दे रखा है DUCK, डक। और नेक्स्ट दे रखा है आपको SUCK, सक। तो ये सारे हमने कर लिए, है ना। किसके बेसिस पर, का साउंड जो हमारा देता है यू, उसके बेसिस पर। अब जो नेक्स्ट दिया हुआ है वो हमको दिया हुआ है साउंड ऑफ वोवेल यू का वाला साउंड। जो यू होता है वो छोटे ऊ के लिए यूज़ होता है। कुछ केस में हमने पढ़ा था छोटे ऊ के लिए हमने ओ भी पढ़ा था, और अब छोटे ऊ के लिए हमें यू भी यूज़ करते हैं। किस तरह से, जैसे BULL, बूल, PUSH, पूस, FULL, फूल। तो ये क्या का ऊ का साउंड दे रहा है, ऊ की जगह क्या लगा हुआ है, यहाँ पे यू लगा हुआ है ना। तो इस तरह से जो यू रहता है हमारा, वो ऊ का साउंड मिलता है। इस तरह से जैसे BUSH, बस, तो ये क्या हो जाएगा, बूस, ठीक है। इसी तरह से PULL, पूल, क्या हो जाएगा ये, पूल। ऐसे नेक्स्ट दे रखा है आपको, क्या दिया हुआ है, PUT, पूट, है ना। ऐसे नेक्स्ट दिया हुआ है 1 मिनट, पूट। फिर दिया हुआ है FUL, फूल। फिर है PUS, पूस। फिर बूल। तो इस तरह से ये हो गया हमारे कंप्लीट, है ना। अब नेक्स्ट क्या दिया हुआ है हमको, नेक्स्ट दिया हुआ है हमको साउंड ऑफ वोवेल यू का यू वाला साउंड, यानी हमको यू बोलना होता है, तब भी हम क्या लगा देते हैं, यू लगा देते हैं। तो उसका साउंड किस तरह से होता है, जैसे MULE, म्यूल। तो यू का साउंड आ रहा है ना, तो उसके लिए भी हम क्या लगाते हैं, यू का यूज़ करते हैं। जैसे MULE, म्यूल, DUTY, ड्यू, डी, तो यू वाला साउंड आता है ना, उसके लिए भी यू भी। ऐसे MUSIC, म्यूज़िक। तो इसी में क्या होता है, साउंड एक वोवेल, जो यू का एक साउंड क्या होता है, यू होता है। जैसे जैसे यहाँ पे USE दे रखा है हमको, तो वो क्या हो जाएगा, USE, यूज। फिर FUSE, फ्यूज़। फिर दे रखा है TUNE, ट्यून, है ना। देन क्या दिया हुआ है आपको, MULE, म्यूल, जो कि ऊपर भी लिखा हुआ है ना, MULE, म्यूल। उसके बाद क्या दिया हुआ है आपको, CUTE, क्यूट। और नेक्स्ट क्या दिया हुआ है, JURE, ज्यूरी, ज्यूरी, है कि।
तो इस तरह से ये सारे हो गए। अब हमको क्या करना है, आगे आगे हमको जाना है। आगे हमको दिया हुआ है राइट एंड रीड अलाउड देम नेम, यानी कि इनके नेम जो होते हैं वो हमको बोलना भी है, साथ में हमको क्या करना है, लिखना भी है। तो पहला बोलो, ये क्या दिया हुआ है आपको, क्या होता है ये क्या होता है, बो। तो ये क्या होता है, BOW बो, बो यानी धनुष। फिर दे रखा है CAP कैप, PAPEN पेन। बोलो बोलो, आप भी बोलो मेरे साथ। ये दिया है, ये क्या दिया हुआ है, कार्ड। तो ये हो जाएगा CART कार्ड। ये क्या है, क्या है ये, सीप। तो हो जाएगी SHIP सीप। ये क्या है, होम। तो ये हो जाएगा होम, या हाउस, हाउस लिखते हैं हम, है ना। ये क्या हो जाएगा, हाउस हो जाएगा। तो ये क्या हो गया, बो, ये कैप, ये पेन, ये कार्ड, ये सीप और ये हाउस। ठीक है, तो इतना कंप्लीट करने के साथ ही हमारा जो चैप्टर नंबर 5 है वो भी कंप्लीट हो गया। अब हमको पढ़ना है चैप्टर नंबर 6, वो हम पढ़ेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, थैंक यू। इतना आपको ये करना है कि आपको क्या करना है, आपका काम रहेगा कि आपको जितना भी मैंने अभी करवाया वो सब आपको नोट करना है। ठीक है, थैंक यू।